तू अपनी खूबियाँ ढूंढ, क्योंकि खामियां निकालने के लिए तो लोग हैं ना। अगर रखना है कदम तो आगे रख, क्योंकि पीछे खींचने के लिए तो लोग हैं ना। सपने देखने तो ऊंचे देख, क्योंकि नीचा दिखाने के लिए लोग हैं ना। और अगर प्यार करना है तो अपने आप से और परमात्मा से कर, क्योंकि नफरत करने के लिए तो लोग हैं ना। तो लोगों का काम भी अगर आप सोचने लग जाओगे तो वो बेचारे क्या करेंगे? कुछ काम उनको भी करने दो। आप अपनी मस्ती से हाथ नहीं चलेगा तो पीछे